हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट एट योर होम्स. डू कोऑपरेट योर पेरेंट्स, डू वॉच द वीडियोज़ ऑन टाइम. वेन एवर इट कम्स, इट्स योर प्रायर ड्यूटी टू वॉच द वीडियोज़ प्रॉपरली, लर्न फ्रॉम देम एंड डू रिस्पॉन्ड वेदर यू अंडरस्टूड और नॉट. ओके, सो अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. नाउ स्टूडेंट्स, एज यू ऑल नो, till date we have completed till chapter number 7. Okay, we have completed till chapter number 7, that is the weather climate adaptation in animals. And those 7 lessons are, I can call it as a part of term 1, because I told you that the two lessons that I have skipped, lesson number 8, windstorms and cyclones, and lesson number 9, soil, the two lessons we have skipped from this year's syllabus. Okay, and now we are moving towards the lesson number 10, the lesson number 10, that is respiration in organisms. So from today onwards you shall be getting videos of lesson number 10 and onwards. Okay, now the 7 lessons are completed. If there is any doubt in those 7 lessons, you all are requested to put your doubts through WhatsApp message to me, so that I can reach up to you and we can again have an query session through videos, so that your doubts will be cleared. Okay students, so let's begin today's topic. Okay, respiration in organism. Now see, whenever we are discussing the term respiration, only thing that comes in your mind is inhalation, exhalation, right? सांस अंदर लो, सांस बाहर छोड़ो. यू माइट हैव सीन मेनी आध्यात्मिक गुरुज टेलिंग यू कि सांस लेना है. योगा में बताया जाता है सांस अंदर लो, रोक के रखो, बाहर छोड़ो. और हमारे लिए रेस्पिरेशन का मतलब बस उतना ही लिमिट होके रह जाता है. वेयर एज रेस्पिरेशन इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट डेली मेटाबोलिक प्रोसेस विच नीड्स टू बी अंडरस्टूड बाय एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग इट्स डेप्थ. Not only inhalation, exhalation, वो तो breathing हो गया. सांस लेना, that is a part of a breathing. This also we have to learn the next one or two videos. After one or two videos, you will get a video on breathing as well. तो वो तो breathing के बारे में हो गया. But respiration क्या है? Okay, तो respiration होता है, देखिए, two kinds of respiration is there. I can call. Okay, one is external respiration, another is internal respiration. एक्सटर्नल इंटरनल. एक्सटर्नल मतलब क्या? एक्सचेंज ऑफ गैसेज फ्रॉम द एटमोसफियर टू द बॉडी और बिटवीन द एटमोसफियर एंड द बॉडी. फॉर एग्जाम्पल, फ्रॉम एटमोसफियर वी आर टेकिंग ऑक्सीजन, फ्रॉम आवर बॉडी वी आर गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. ये हो गया एक्सटर्नल रेस्पिरेशन. एंड अगेन देयर इज अ टाइप कॉल्ड एज इंटरनल रेस्पिरेशन. एंड इन इंटरनल रेस्पिरेशन द सेल्स आर टेकिंग अप द ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. दोनों सेम है, देखिए काम दोनों का सेम है, ठीक है. इन एक्सटर्नल रेस्पिरेशन द लंग्स आर टेकिंग ऑक्सीजन गिविंग कार्बन डाइऑक्साइड, वेयर एज इन इंटरनल रेस्पिरेशन ईच सेल ऑफ अवर बॉडी रिक्वायर्स ऑक्सीजन. सो सेल्स आर टेकिंग ऑक्सीजन एंड गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड. सो गिव एंड टेक तो गैसेस का ही हो रहा है. मीन्स रेस्पिरेशन इज अ प्रोसेस ऑफ गैसियस एक्सचेंज, राइट? गैसेस एक्सचेंज होते हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, इन दोनों के बीच में एक्सचेंज चलता है गैसेस का, और यही हमको देखना है रेस्पिरेशन में, ठीक है. अब उसके पहले वी हैव टू डिस्कस सम इंस्टेंसेस वेयर वी फील दैट वी आर रेस्पायरिंग. फॉर एग्जाम्पल, यू आर प्लेइंग एन फुटबॉल मैच. Some of you might be good football players. For example, you are playing a football match and you ran from this pole to another pole for a goal and it missed. Then your breathing is like, right? So, फिर आपकी सांस फूलना शुरू हो जाता है, right? Why this happens and what is this process? So, this process is respiration, in which the heavy physical activities requires that much amount of oxygen, and our body can take oxygen by only process that is called as respiration.
okay, respiration in organisms, okay. Then कभी-कभी आप लोग game period, now you must be missing these movements. For example, if there is a teacher on leave and you got a game period for that, then all of you run quickly towards the stairs और फिर stairs से भाग के आप लोग ground की तरफ चले जाते हैं. ग्राउंड पे जाने के बाद भी वही शुरू, बोलते बोलते आपको सांस लगती है आपकी, है ना, मींस सांस फूल जाती है. फाइट हैपन्स बिकॉज द ब्रीदिंग रेट दैट इज चेंज्ड. आपको सांस लेने का टाइम ही नहीं, आप जल्दी जल्दी फिजिकल एक्टिविटी कर रहे थे, यू आर रनिंग सो फास्ट ऑन द स्टेयर्स, सो द अगेन इनहेलेशन इज इंक्रीज, सांस अंदर लेना बढ़ जाता है, देन द ऑक्सीजन लेवल इज मेंटेन, राइट. So this is the basis of respiration, and then why? Now next question is there. Why do we respire? अब हमारा next point है. Why do we respire? क्यों respire करें भला? Respire means why do we take in oxygen or why do we डील विद द एक्सचेंज ऑफ एयर, ओके. क्यों क्यों करते हैं हम लोग, क्या काम है रेस्पिरेशन का, आप ही बताइए क्या काम है बेटा. वी ऑल नो दैट आवर बॉडी इज मेड अप ऑफ माइक्रोस्कोपिक सेल्स, दिस वी हैव डिस्कस इन द फर्स्ट चैप्टर वीडियोज, इफ यू हैव द लिंक, इफ यू आर ऑन द ग्रुप फ्रॉम द फर्स्ट डे, गो बैक टू द वीडियो which I discussed on the second or third video, I guess, of the e-learning session, okay, which is what on the cell. So in that video, you will get to know that what I discussed was cells are arranged in our body. Cell से tissue बनते हैं, tissue से organ बनता है, organ से बनती है system, and the systems, many systems cooperate together and form working of an organism. So, एक ऑर्गेनिज्म फॉर्म करती है कुछ सिस्टम. सो बेसिस क्या हो गया, सेल. ओके, व्हाट इज द बेसिस ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म, सेल. नाउ दीज सेल्स आर परफॉर्मिंग सम कॉमन फंक्शंस लाइक डाइजेशन, स्टमक के सेल्स, इंटेस्टाइन के सेल्स, रेस्पिरेशन, ये भी तो एक प्रोसेस ही है. हु इज परफॉर्मिंग रेस्पिरेशन, द लंग्स. लंग्स आर एक्सेप्टिंग ऑक्सीजन, गिविंग आउट कार्बन डाइऑक्साइड, वो उसके भी सेल्स होंगे कुछ, राइट, रेस्पिरेशन. देन एक्सक्रीशन, दैट इज रिमूवल ऑफ अनवॉन्टेड मटेरियल फ्रॉम द बॉडी, रिमूवल ऑफ अनवॉन्टेड मटेरियल फ्रॉम द बॉडी, एक्सक्रीशन, एंड सो ऑन, एंड मेनी आर देयर. So such functions are being performed by the cells. Now cells for performing these functions require energy. ये function अगर perform करने हैं तो cells को energy चाहिए. भैया energy कहाँ से लाए, जमीन खोद के लाए या पहाड़ तोड़ के लाए या आसमान चीर के लाए, from where we are going to get the energy? If you remember, your parents insist you to eat properly, to drink water, to have milk at the morning. ये सब आपके parents आपको insist करते हैं. Why do they do so? Because the food contains stored energy. What the food contains? The food contains stored energy. तो food के पास होती है stored energy. अब ये stored energy जो है, ये stored energy हम लोग कैसे utilize करें? Food के पास stored है, उसको क्या बोलेंगे? एक बंदूक रखेंगे ऐसे food के ऐसे, and we'll say, give me your energy or else I will shoot you. We'll not do that. What we will do? We will consume the food and the rest cell does. Rest process कौन करता है? Cell ही करता है. कैसे करता है? By the process of
cellular respiration. Now in this video we will now discuss the cellular respiration. Cell respiration कैसे करता है ये discuss करते हैं अभी. एक मिनट, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा. अब हम देखते हैं कि फूड जो हमको मिला जिसके अंदर एनर्जी है, ऐसा बोलते हैं सब लोग कि खाना खाने से ये ताकत मिलती है ना. सो फूड, नाउ वी विल चेक व्हाट इट कंटेन्स. नाउ वी विल चेक दैट कौन सी एनर्जी है भैया फूड के अंदर. तो चलो देखते हैं अभी सेलुलर रेस्पिरेशन. Now, let us draw a simple diagram of a cell. If we have discussed this earlier, cell contains 2-3 main parts. For example, this is the cell membrane that protects the cell. Then, there is a fluid filled inside the cell which is helping for maintaining shape of the cell as well as it is the nutritive material of the cell. और वो fluid को क्या बोलते हैं, cytoplasm. And there is of course a brain of the cell, and the brain of the cell is called as nucleus. Okay, so this is called as nucleus. Now, for writing the reaction that takes place in the cytoplasm, I am removing these granules. ठीक है, छोटे छोटे डॉट लाइक स्ट्रक्चर में रिमूव करता हूँ ताकि हम सेलुलर रेस्पिरेशन देख पाए कि सेल्स में ये एनर्जी ब्रीदिंग से कैसे मिलती है और इसमें रेस्पिरेशन का क्या रोल है. ठीक है, अब देखिए इन सेल्स देर इज रिएक्शन दैट टेक्स प्लेस. कौन सी रिएक्शन चलती है सेल में, देखिए. हमने फूड खाया, फॉर एग्जाम्पल फूड वी ईट विच इज रिच इन कार्बोहाइड्रेट. ओके, नाउ कार्बोहाइड्रेट इज सिंपलेस्ट फॉर्म इज ग्लूकोज. इट इज ब्रोकन डाउन इन टू ग्लूकोज, दिस मच वी नो, राइट. नाउ कार्बोहाइड्रेट गेट्स ऑक्सीजन. फॉर एग्जाम्पल ये कोई ब्लड वेसल है जो सेल के बाजू से जा रही हो, ठीक है, सेल के सराउंडिंग से गुजर रही है या कोई ब्लड वेसल. एंड द ब्लड वेसल कंटेन्स सेल्स RBC, प्लेटलेट, WBC, बहुत सारे सेल्स है ये ब्लड वेसल में, प्लस इसमें ऑक्सीजन भी है. सो द O2 ऑक्सीजन कम्स इनसाइड. नाउ दिस ऑक्सीजन इज रिएक्टिंग विथ कार्बोहाइड्रेट और द ग्लूकोज. अब थोड़ी देर के लिए मैं न्यूक्लियस को हटा देता हूँ. इन द सेंस न्यूक्लियस इज देयर बट फॉर राइटिंग द रिएक्शन आई हैव डन दैट. नाउ व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड, व्हेन द ऑक्सीजन रिएक्ट विद द ग्लूकोज इट गिव्स राइज टू कार्बोहाइड्रेट प्लस एनर्जी. हमने जो बोला था फूड कंटेन्स स्टोर्ड एनर्जी, वो एनर्जी कैसे टूटी देखिए. जब ये फूड को यानी कार्बोहाइड्रेट को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो गया, सो एट दैट टाइम इट प्रोड्यूस्ड CO2 एंड इट प्रोड्यूस्ड द एनर्जी. द एनर्जी इज इन द फॉर्म ऑफ ATP मॉलिक्यूल. यहाँ पर मैं ATP का फुल फॉर्म लिख रहा हूँ बट इट इज नॉट ऑफ आवर पर्पज बिकॉज दिस पॉइंट इज इन आवर नेक्स्ट ईयर सिलेबस. सो वी विल नॉट गो डिटेल्स इन टू दिस. जस्ट रिमेंबर दिस इज द एनर्जी करेंसी. जैसे आप किसी भी दुकान पर जाने के बाद नोट अगर दिखाओ, सो दैट इज द करेंसी, यू कैन गेट एनीथिंग. सो फॉर सेल टू परफॉर्म इट्स डेली प्रोसेसेस इट रिक्वायर्स एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ ATP. सो एनर्जी प्रोड्यूस हुई इन द फॉर्म ऑफ ATP. फुल फॉर्म फॉर योर जनरल नॉलेज, एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट. Adenosine triphosphate is the full form of ATP molecule. Now, this energy that is being produced here is utilized or it will be utilized for the daily metabolic activities, and the CO2 that is produced
एज अ वेस्ट इट विल गो अगेन बैक इन टू द वेसल्स. तो ये यहाँ पे CO2 जाएगा. दिस CO2 विल बी कैरीड टू लंग्स एंड वेन द CO2 विल बी कैरीड टू लंग्स एट दैट टाइम इट विल बी थ्रोन आउट ऑफ द बॉडी. इट विल बी थ्रोन आउट ऑफ द लंग्स. सो इनहेलेशन एक्सहेलेशन वहाँ पर होगा. दिस इज कॉल्ड एज द सेलुलर रेस्पिरेशन. लेट अस राइट द डेफिनेशन. दैट इज द प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ फूड. ओके, कौन सी प्रोसेस है ये? डाइजेशन नहीं है, डाइजेशन इज डिफरेंट. प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स इंटू सिंपलर. यहाँ पर प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ फूड, प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ फूड इन द सेल. कहाँ पर हो रही है ये प्रोसेस? इन द सेल टू किसके लिए हो रही है? द प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ फूड टू प्रोड्यूस एनर्जी और टू रिलीज द एनर्जी. टू रिलीज द एनर्जी इज कॉल्ड एज सेल्यूलर रेस्पिरेशन. सो दिस प्रोसेस इन विच ब्रेकडाउन ऑफ फूड इन द सेल टू रिलीज द एनर्जी इज कॉल्ड एज सेलुलर रेस्पिरेशन. सो इन दिस वीडियो वी हैव डिस्कस अबाउट द सेलुलर रेस्पिरेशन दैट टेक्स प्लेस इन द फूड. सो दिस वे वी हैव डिस्कस्ड हियर दैट हाउ द फूड इज ब्रोकन डाउन इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन. ओके, नाउ इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द मोड्स ऑफ रेस्पिरेशन शोन बाय डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स एज वेल एज डिफरेंट ऑर्गेनिज्म शो डिफरेंट रिएक्शन इन द सेल्स. सो नेक्स्ट वीडियो में हम वो देखेंगे. ऑल राइट स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस पॉइंट, सिंपल पॉइंट ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन. ओके, विल सी ईच अदर इन द नेक्स्ट वीडियो. चलो बाय, टेक केयर.